जिहड़े सूबे दे सिर 2,63,000 ते पता नहीं किन्ने सौ करोड़ दा कर्जा होवे, उत्थे इक वित्त मंत्री दे मन दे उत्ते बोझ किन्ना क हुंदा जदों इह गुणा घटाओ जरबां तकसीमां करनियां होण। ਜਿਵੇਂ ਸਭ ਬਜ਼ੁਰਗ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਬਜਟ ਹੁੰਦਾ ਨਾ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਉਵੇਂ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਭਾਵੇਂ ਬੰਦਾ ਪੈਂਡ ਪੈ ਜੇ ਅਤੇ ਭਾਵੇਂ ਸਿਰਾਣੇ ਪੈ ਜੇ, ਪਿੱਠ ਵਿਚਾਲੀ ਆਉਣੀ ਆ। 12 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 5 ਕੱਢ ਦਿਓ 7 ਰਹਿ ਗਏ, 7 ਦੇ ਵਿੱਚ 7 ਪਾ ਦਿਓ ਫਿਰ 14 ਬਣ ਗਏ, 14 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਫਿਰ 2 ਕੱਢ ਦਿਓ 12 ਰਹਿ ਗਏ। ਇਦਾਂ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਆਮ ਤੌਰ 'ਤੇ ਬਜਟ। ਅਸੀਂ ਪਿਛਲੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਦੇ ਬਜਟ ਦੇਖਦੇ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਕਿ 1 ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਹ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ, ਹੋਇਆ ਠੁੱਸ ਪਟਾਕਾ। ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਇੰਨੇ ਸੋਰਸ, ਇੰਨੇ ਪ੍ਰਬੰਧ, ਇੰਨੇ ਵਸੀਲੇ ਹੈਗੇ ਆ ਕਿ ਜੋ ਕੁਝ ਵੀ ਆਪਾਂ ਐਲਾਨ ਕਰਦੇ ਤਲੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਰੋਂ ਜਮਾ ਦੇ। ਆਪਾਂ ਇੱਧਰੋਂ ਬਚਾਉਣੇ 21 ਲੱਖ, ਆਪਾਂ ਪੈਨਸ਼ਨ ਸਕੀਮ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢਦੇ ਕੁਝ ਕਰੋੜ, ਪਰ ਪ੍ਰਚਾਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਾ ਦਿੰਦੇ ਢੇਰ। ਇਹਦੇ 'ਚ ਸੱਚਾਈ ਕੀ? 8,000 ਕਰੋੜ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਲੈ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਡੈਟ ਆਲਰੇਡੀ ਲਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀ, ਜਿਹੜਾ ਕਰਜ਼ਾ ਆਲਰੇਡੀ ਲਿਆ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ, ਉਹਦੀ ਸਰਵਿਸ ਕਿੰਨੀ ਦੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਉਹ ਕਿੰਨਾ ਮੋੜਿਆ? ਅਸੀਂ 8,000 ਲਿਆ, ਅਸੀਂ 10,500 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਮੋੜਿਆ ਵੀ ਹੈ ਨਾਲ। ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਹਰ ਪੱਖੋਂ, ਚਾਹੇ ਕੁਦਰਤੀ ਸਾਧਨ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਮਰਜ਼ੀ ਸਾਧਨ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੁੱਟਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਸਰ ਬਾਕੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀ। ਚੀਮਾ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਨੇਤਾ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਨੇਤਾ ਨਾਲ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ 3 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਮਤਕਾਰ ਕਰਕੇ ਦਿਖਾਤਾ, ਤਲੀ 'ਤੇ ਸਰੋਂ ਕੀ ਹੁੰਦੀ ਆਪਾਂ ਜਮਾ ਕੇ ਦਿਖਾਤੀ। ਜੇ ਤਲੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਰੋਂ ਇੰਨੀ ਗੂੜੀ ਜੰਮੀ, ਇੰਨੀ ਸੰਘਣੀ ਜੰਮੀ, ਤਾਂ ਸੰਗਰੂਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਫਿਰ ਇਹ ਹਾਲ ਕਿਉਂ ਹੋਇਆ? 3 ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਇੱਦਾਂ ਰੁਝਾਨ ਬਦਲਦਾ ਵੇਖਿਆ ਕਦੇ? ਵੀ ਇੱਕਦਮ ਹੀ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੂਰੀ ਲਹਿਰ ਆ ਅਤੇ ਇੱਕਦਮ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਮਨ ਬਦਲ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਕਦੇ ਕਦੇ ਸੋਚਦਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਵੀ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਨੂੰ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਨਵੀਂ ਫਿਲਮ ਆ, ਉਹਦੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਨਾ ਹੋਵੇ ਵੀ ਭਾਈ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਨੂੰ ਹੁਣ ਆਹ ਆਏ, ਅਗਲੀ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਆਹ ਦੇਖਾਂਗੇ, ਅਗਲੇ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਆਹ ਦੇਖਾਂਗੇ। ਬਿਲਕੁਲ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਹਾਰ ਹੋਈ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਖੜੇ ਮੱਥੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਪੜਚੋਲ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਉਂ ਹੋਈ ਹੈਗੀ। ਪਰ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਸਵਾਲ ਕਰਦਾ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਲਈ ਜਿਹੜੇ ਗੱਲਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਕਿ ਉਹ ਤਾਂ ਵਿਚਾਰੇ ਜਮਾਨਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਇਸ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਿੱਟੀਆਂ ਗਈਆਂ, ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜ਼ਬਤ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਉਹ ਤਾਂ ਬੋਲਣ 6-6% 'ਤੇ ਆ ਗਏ। ਹਰ ਰੋਜ਼ ਅਸੀਂ ਸ਼ਰੀਕਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਇਹ ਗੱਲ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਦਿੱਲੀਓਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਚੱਲਦੀ ਹੈ, ਦਿੱਲੀਓਂ ਦਿੱਲੀ ਵਾਲੇ ਚਲਾਉਂਦੇ ਹਨ, ਇੱਥੋਂ ਵਾਲੇ ਤਾਂ ਪੇਪਰ ਵੇਟ ਬਣ ਕੇ ਰਹਿ ਗਏ। ਸੱਚੀ ਮੁੱਚੀ ਸਰਕਾਰ ਪੰਜਾਬ 'ਚੋਂ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਸਰਦਾਰ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਖੁਦ ਫੈਸਲੇ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇਗੇ, ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਹੱਕ 'ਚ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇਗੇ, ਔਰ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਅਗਾਹਾਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇਗੇ, ਔਰ ਪੂਰੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਆ ਉਹ ਸ਼ਾਨਦਾਰ ਕਾਮਯਾਬ ਹੋ ਰਹੀ ਆ। ਸੋ ਐਵੇਂ ਵਿਰੋਧੀ ਜੋ ਕੁਛ ਮਰਜ਼ੀ ਕਹੀ ਜਾਣ, ਪਰ ਲੇਕਿਨ ਸਾਰੇ ਫੈਸਲੇ ਪੰਜਾਬ 'ਚੋਂ ਹੁੰਦੇ। ਸਾਡੇ 'ਤੇ ਬੜੇ ਸਵਾਲ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਦੇਖਦਾ ਹੁੰਦਾ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਸੈਕਟਰ ਭਰਾ ਸਾਡੇ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਕਿ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ 8,000 ਕਰੋੜ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਲੈ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਇਹੀ ਗੱਲ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, 117 ਵਿੱਚੋਂ 92 ਸੀਟਾਂ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਚੋਲੀ ਪਾਂਝਾਂ ਨੇ ਗਈਆਂ, ਔਰ ਵੱਡੇ ਬਦਲਾਅ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਆਸਾਂ ਉਮੀਦਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇਗੀਆਂ ਉਹ ਕੋਈ ਬਹੁਤ ਹਾਈ ਨਹੀਂ, ਐਕਸਪੈਕਟੇਸ਼ਨ ਇਸ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹਾਈ ਨੇਗੀਆਂ। ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਚੁਟਕੀ ਦੇ ਨਾਲ ਫੈਸਲੇ ਹੋਣ, ਰਾਤੋ ਰਾਤ ਫੈਸਲੇ ਹੋਣ। ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਜੀ ਦਾ ਗੁੱਡ ਗਵਰਨੈਂਸ ਦਾ ਮਾਡਲ, ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦਾ ਮਾਡਲ, ਹੈਲਥ ਦਾ ਮਾਡਲ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਦੇ ਸਿਰ ਚੜ੍ਹ ਕੇ ਬੋਲਿਆ, ਔਰ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਗੁੱਡ ਗਵਰਨੈਂਸ ਦਾ ਮਾਡਲ ਦਿੱਲੀ 'ਚ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਉਹ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਿੱਲੀ 'ਚ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਆ ਉਹ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਹੋਣੀ ਚਾਹੀਦੀ, ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈਲਥ ਸੈਕਟਰ ਆ ਦਿੱਲੀ 'ਚ ਹੋਣਾ ਉਹ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸੋ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਲਾਗੂ ਕਰਾਂਗੇ? ਅਸੀਂ ਮਾਡਲ ਰੱਖਿਆ ਸੀ ਨਾ ਜੀ, ਟੈਣਾ ਸਾਹਿਬ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮਾਡਲ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਸੀ ਨਾ ਜੀ, ਉਸ ਮਾਡਲ ਨੂੰ ਵੋਟਾਂ ਪਈਆਂ ਨੇਗੇ। ਸੋ ਮਾਡਲ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਲਾਗੂ ਹੋ ਗਿਆ, ਇਹ ਕਿਉਂ ਤਰਫਦੇ ਨੇਗੇ? ਅਕਾਲੀ ਦਲ ਵਾਲੇ ਨੇ, ਉਹ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੋਈ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੰਗਤ ਸਿੰਘ ਬਾਦਲ ਦੀ ਫੋਟੋ ਨਹੀਂ ਲਾਈ ਹੈਗੀ। ਸੋ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਕੀ ਹੋ ਗਿਆ? ਇਹ ਪਾਰਟੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਇਹ ਨਿਰਾਸ਼ਾਵਾਦੀ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੇ ਔਰ ਖਤਮ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰਾਈਮ ਏਸ਼ੀਆ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ। ਦੋਸਤੋ, ਮੈਂ ਹਾਂ ਸਵਰਨ ਸਿੰਘ ਟੈਣਾ ਅਤੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਪ੍ਰਾਈਮ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਲੈ ਕੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹਾਂ। ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਰਾਜਨੀਤੀ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਨਵੇਂ ਉਸਲ ਵੱਟੇ ਲੈਂਦੀ ਆ, ਕਦੇ ਕੁਛ ਕਦੇ ਕੁਛ, ਹੈਰਾਨੀ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਕਦੇ ਕਦੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਵੀ। ਕਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਵੀ ਕਰਨਾ ਬਣਦਾ, ਕਦੇ ਫਿਕਰ ਵੀ ਕਰਨਾ ਬਣਦਾ ਵੀ ਕੀ ਤੋਂ ਕੀ ਬਣ ਗਿਆ ਜਾਂ ਕੀ ਤੋਂ ਕੀ ਬਣ ਸਕਦਾ। ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਬਜਟ ਪਹਿਲਾਂ ਪੇਸ਼ ਹੋਇਆ, ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਬਜਟ ਪੇਸ਼ ਹੋਇਆ। ਸਰਦਾਰ ਹਰਪਾਲ ਸਿੰਘ ਚੀਮਾ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਤ ਮੰਤਰੀ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਆਪਣਾ ਪਹਿਲਾ ਬਜਟ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਬਜਟ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਰੀਕਾ ਭਾਈਚਾਰਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਗੱਲ ਬਣੀ ਨਹੀਂ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੀ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਆ ਅਤੇ ਕੁਝ ਲੋਕ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਗੱਲ ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਧ ਹੋਰ ਕੀ ਬਣ ਜੇ। ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ ਚੀਮਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲ ਬਣੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਜਾਂ ਬਣ ਗਈ। ਬਾਈ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜਣਾ ਸਾਹਿਬ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ 'ਚੋਂ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ, ਜਿੰਦਾਬਾਦ ਹੋ, ਪੂਰਾ ਜਿੰਦਾਬਾਦ। ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਜਟ ਬਣਾਉਣਾ ਹੋਵੇ ਅਤੇ 10,000 ਰੁਪਇਆ ਬੰਦੇ ਦੀ ਤਨਖਾਹ ਹੋਵੇ ਅਤੇ ਖਰਚਾ ਨਿਕਲਦਾ ਹੋਵੇ 11,500, 1,500 ਰੁਪਈਆ ਨਾਲ ਰਲਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਬੜੀ ਭੱਜ ਨੱਠ ਕਰਨੀ ਪੈਂਦੀ ਆ।
जिहड़े सूबे दे सिर 2,63,000 ते पता नहीं किन्ने सौ करोड़ दा कर्जा होवे, उत्थे इक वित्त मंत्री दे मन दे उत्ते बोझ किन्ना कु हुंदा जदों इह गुणा घटाओ जरबां तकसीमां करनियां होण जी? बिल्कुल, बहुत बड़ा एक काम सीगा है पंजाब दे फाइनांस नूं ठीक करना और उन्हूं लीहां ते लैके आउणा, एक बहुत बड़ी जिम्मेवारी जिहड़ी आ उह सानूं सौंपी गई आ पंजाब दे लोकां ने। सरदार भगवंत सिंह मान जी नूं पंजाब दा मुख्यमंत्री बनाया, जिम्मेवारी जिहड़ी बाखूबी सानूं सौंपी। बिल्कुल, जिड्डियां मर्जी चुनौतियां ने, जिड्डियां मर्जी औकड़ां नेगियां, बाखूबी इन्हां औकड़ां नूं पार करांगे। एक लंबा समा लग्गिया गा साडे सारे ऑफिसर साहिबान, असीं खुद बैठ के कि पंजाब दा जो बर्बाद हो चुकी आर्थिकता, जो खत्म हो चुकी मैं समझदा आर्थिकता, उहनूं किवें लीहां ते लैके आउणा गा, पंजाब दे खर्चियां दा किवें प्रबंध करना गा, पंजाब दा रेवेन्यू, पंजाब दा पैसा, पंजाब दा टैक्स कित्थे लुटिया जा रहा गा, कित्थे लीकेज हो रही है, उहनूं किवें बंद करना गा, इह वड्डे जिहड़े हैगे सी साडे सवाल सीगे। इन्हां सारे सवालां नूं ठीक करन दा यतन जिहड़ा असीं कीता गा, और मैं समझदा इह पहली वार होया गा इतिहासक तौर ते, मैं जिन्ना हुण तक पढ़िया गा 75 सालां दे विच पहली वार एजुकेशन दे उत्ते, सिक्ख्या दे उत्ते, तामील दे उत्ते, सेहत दे उत्ते, दो वड्डियां जिहड़े सैक्टर नेगे उहनां दे वड्डा ध्यान दित्ता गया, क्योंकि एक मनुख दी भलाई, एक मनुख नूं सब तों पहलां जिंदगी दे विच, एक बच्चे नूं बचपन दे विच, चाहे गरीब आ चाहे अमीर आ, अमीर तां आपदे चार पैसे खर्च करके फिर भी पढ़ा लूगा, जिहड़ा गरीब आ उह अपने बच्चे नूं कित्थों पढ़ाऊगा। तो उस गरीबी दे वाले बच्चियां नूं दीआं मुख लोड़ां नूं मुख रखदे होए सिक्ख्या दा बजट तैयार किया गया, बच्चों बच्चों के लिए की सहूलत होने चाहिए ने, किस तरह के क्लासरूम होने चाहिए ने गे, इंटरनेशनल लैवल दे डिजिटल क्लासरूम होने चाहिए ने गे, और अच्छे उत्थे लैब्स होनिया चाहिए ने गिया, स्पोर्ट्स के मैदान होने चाहिए ने गे, उत्थे टीचर की भर्ती होनी चाहिए आ, उत्थे इलैक्ट्रिसिटी ठीक होनी चाहिए आ, चार दीवारी होनी चाहिए आ, इस सारिया गलों का प्रबंध जिहड़ा इस बजट किया गया और बच्चों के लिए। सब तो वड्डी गल मैं कहना रोकूंगा एक मिनट कि साडे बच्चे जो प्लस वन टू हुंदे नेगे वो अपना अगे कैरियर जिहड़ा हैगा वो देखते हैं कि मैं इस लाइन जाऊँगा, मैं इस लाइन जाऊँगा, कोई कहता मैं पत्रकार बनूंगा, कोई कहता मैं वकील बनूंगा, कोई कहता मैं थानेदार बनूंगा, कोई कहता मैं मिलिट्री जाऊँगा, वखरे वखरे बन गई ने, कोई इंजीनियर कोई कुछ बनना चाहता। असी पंजाब के नौजवानों लिए एक नवा, जिस तरह असी दिल्ली के बिजनेस ब्लास्टर प्रोग्राम शुरू किया गा, मनीष सिसोदिया जी ने दिल्ली के बिजनेस ब्लास्टर प्रोग्राम शुरू किया, उस तर्ज के उत्ते पंजाब जिहड़ा असी एक बच्चों के लिए एक प्रोग्राम की शुरुआत की आ, असी बच्चों जो प्लस टू प्लस वन ते टू वाले नेगे उन्होंने 2,000 रुपया दया करांगे कि जाओ जाके मार्केट च बिजनेस करो, लीडरशिप क्वालिटी पैदा होगी, बिजनेस के माइंडसैट पैदा होणगे, मैं बिजनेस किवें करना गा। सो इस तरह के प्रोग्राम लैके आएंगे जिहड़े मैं समझदा साडे बच्चों इंटरनेशनल लैवल दे लैके जाणगे। सो ये वड्डे प्रोग्राम ने, मैं समझदा एक बहुत ही एक मील पत्थर जिहड़ा हैगा अज्ज एजुकेशन के खेत्र के आम आदमी पार्टी की सरकार ने कढ़िया। चीमा साहब, बजुर्ग एक गल कहिंदे हुंदे आ कि जिहड़ा बजट हुंदा ना वो बिल्कुल उवें हुंदा भी भावें बंदा पैंड पै जाए तो भावें सराहने पै जाए पिट्ठ विचाले ही आउणी आ, 12 दे विचों 5 कढ दिओ 7 रह गए, 7 दे विच 7 पा दिओ फिर 14 बन गए, 14 दे विचों फिर 2 कढ दिओ 12 रह गए, इदां दा हुंदा आम तौर पर बजट। असीं पिछलियां सरकारां दे बजट देखदे रहे हाँ, उन्होंने कहा जी कि एक साल दे विच आ कर देंगे होया ठुस पटाका, उन्होंने कहा जी कमाल कर देंगे होया कख भी नहीं। तुहाडे कोले इन्ने सोर्स, इन्ने प्रबंध, इन्ने वसीले हैगे आ कि जो कुछ भी आपां ऐलान करदे तली दे उत्ते सरों जमा देंगे। देखो, जो तुसीं कोई भी काम ईमानदारी नाल शुरू करदे हो, ईमानदारी दे नाल तुसीं आपदा कदम पुटदे हो, तो मैं समझदा सफलता तुहाडे सामने खड़ी हुंदी हैगी। सो बिल्कुल, असीं ईमानदारी दे नाल गल कीती आ, असीं जिन्ना बजट बनाया गा उह च ईमानदारी है 100%, और साडे कोल जिन्ना पैसे दा प्रबंध आ जिहड़ा इस साल च हो सकदा गा उहनूं देखदे होए इह सारे प्रबंध कीते गए ने। कि देखो, असीं एक्साइज पॉलिसी चेंज की है पंजाब की, असी GST दे विच पैसा किवें आऊगा, टैक्स का पैसा कितों आऊगा, उहदे च बहुत वड्डियां सोधां कर रहे, टैक्स इंटैलीजेंट यूनिट वर्गियां जिहड़ियां असी नवीं टैक्नीक्स जिहड़ियां इंट्रोड्यूस कर रहे हैंगे। सो असी, मैं एक तुहानूं होर दस दिया कि कंसोलीडेट सिंकिंग फंड हुंदा, कंसोलीडेट सिंकिंग फंड आ कि राज दे मालियां दिखाउणा कि साडे जिवें अपने बजुर्ग नहीं लेडीज़ घर च पैसे रख लैंदियां ने, बाद च कदे दिखाउंदियां कि साडे कोल इन्ने पैसे सी। 21 सालां दे इतिहास दे विच कांग्रेस रही होवे, अकाली दल BJP रहा होवे, सिर्फ उहदे विच 3,000 करोड़ रुपया सीगा, सिर्फ 3,000 करोड़ रुपया। सो असी आउण सार 1,000 करोड़ रुपया किड्डी वड्डी प्राप्ति है, 1,000 करोड़ रुपये दिन 3 मंथ असी उहदे विच जमा करा के रखता कि साडा कंसोलीडेट फंड पिया गया। असी साडे ते बड़े सवाल हो रहे ने, मैं देखदा हुंदा बहुत सारे मीडिया दे सैक्टर भरा साडे लिखदे ने कि आम आदमी पार्टी की सरकार ने 8,000 करोड़ का कर्जा ले रहा। मैं यही गल कहण लगा सी, मैं भी उत्थे ही आ रहा,
8000 crore का कर्जा ले लिया। ये नहीं पूछा कि असी जो डेट ऑलरेडी लिया हुआ सी, जो कर्जा ऑलरेडी लिया हुआ वो सर्विस किन्नी दी कीती है, वो किन्ना मोड़िया। असी 8000 लिया, असी 10,500 करोड़ रुपया मोड़िया भी है नाल दी नाल, क्योंकि बहुत सारिया जिहड़ियां मान लो अज तो 15 साल पहला कर्जा लिया, अज की डेट आ गई, जो कर्जा नहीं मोड़ा तो पंजाब ते कलंक लगेगा, दिवालिया कहा जाऊगा पंजाब, उन्होंने मोड़न का साडा फर्ज आ। असी मोड़िया, असी 8000 लैके असी 10,500 मोड़िया, असी 2500 करोड़ रुपया वो भी इजाफा किया। और इस तो बिना तुहानू भी पता गा कि किसानों की मूंग दाल की गल आ, उहदे लई पैसे लगे नेगे, MSP दिती गई है, डायरैक्ट सीधी बिजाई दे लई 450 करोड़ रुपया, 450 करोड़ रुपया किसान लई रखा गया। पनसप एक डिपार्टमेंट है, वो कर्जा चढ़ गया तो NPA हो रही थी, यानी कि उन्होंने डिफाल्टर कोर्स किया जा रहा है, उन्होंने बचाने 350 करोड़ रुपया दिता गया। इस तरह एक साडा बैंक आ कोआपरेटिव बैंक आते कर्जा चढ़ गया, वो भी NPA हो रहा है, उन्होंने बचाने 500 करोड़ रुपया दिता गया। टोटल जोड़ा है डिपार्टमेंट के इंपलाई ला के 688 करोड़ रुपया दिता गया। सो ये सारे असी लगातार दुध डेयरी वाले के लिए, पिछले मेरी मीटिंग हुई उन्होंने लिए पैसे वह रेट बताया गया। सो मेरा कहने का भाव आ कि असी बिल्कुल राइट डायरेक्शन काम कर रहे हैं, असी ईमानदारी काम कर रहे हैं। देखो पैसा कितों आऊगा, छोटी जी किताब दिना, मैं ज़्यादा बड़ी नहीं देगा, बड़िया तो समय ना भी आनगियां तो तुहानू दिखणगियां भी। एक एम एल ए एक पेनशन का कंसैप्ट सिद्धांत पंजाब के पंजाबियों ने ठोक के कहा कि एक होनी चाहिए, बिल्कुल सही पैरा दिता। किन्ने पैसे बच गए जी? 19,53,00,000 रुपया, लगभग 20 बच गया ब्याज समेत ला लिया हौली हौली। 5 साल च किन्ना हो गया जी? 100 करोड़ रुपया। असी पेपरलैस बजट पेश किया, किन्ने पैसे बच गए जी? 21 लाख रुपया। किन्ने दरख्त बच गए जी? 800 दरख्त। यानी असी पॉजिटिव वे दे नाल लगे आगे, समा लगेगा, 3 महीने होए नेगे, पर लेकिन असी कोई भी फील्ड खाली नहीं रहने देवे, चाहे सेहत आ चाहे सिक्ख्या गा, साडियां गरंटियां सी। चीमा साहब, पंजाब दा रुपया बचे यदि हर कोई पंजाबी कामना करता, टैक्स के रूप में दिता गया पैसा कदे भी गलत थान पर ना जाए, किसी की गोगड़ ना जाए नजायज, यदि कामना करता। पर श्री के गल कहते भी आप इधरों बचाने 21 लाख, आप पेंशन स्कीम के कड़ते कुछ करोड़, पर प्रचार के उत्ते ला देने ढेर, ये सच्चाई की है? देखो सरकार जो भी कोई सरकार आती है तो जिहड़ियां स्कीमां अनाउंस होंदियां नेगियां, जे किसान नूं असीं 450 करोड़ रुपया दे रहे हैं तो किसान दे घर तक मैसेज भी देना पऊगा भी किसान भरावो तुहाडे स्कीम आ, ये स्कीम चाह के तुसी जिहड़ा हैगा स्कीम दे नाल तुसी विभिन्नता की खेती भी आओ, तुसी डाइवर्सीफिकेशन की खेती भी आओ। उन्होंने प्रेरित करने सानूं मीडिया राही जाना पऊगा ना, जे तां इह दसो कोई होर साधन हैगा अज दे युग दे विच मीडिया दे बिना होर की साधन हैगा? जे आपां कह दईए कि असीं इन्ने बंदे भर्ती कर लवांगे घर घर जाके दसणगे तां उह भी पॉसीबल नहीं हैगा। सो बिल्कुल मीडिया दा सहारा लैणा पैंदा, उहदे लई करना पैंदा गा, गल छोटी नहीं। इस तों बिना जे आपां गल करिए, मैं छोटी एग्जाम्पल दित्ती, हुण वड्डी एग्जाम्पल ते आ जांदे आ। एक्साइज दी पॉलिसी पिछले 20 सालों बाद 25 सालों बाद चेंज हुई है। 25 साल चाहे अकाली आ गए, चाहे कांग्रेसी आ गए, चाहे BJP वाले आ गए, वही पॉलिसी थोड़े बहुते कपड़े बदल के तैयार करी जाती थी, उस पॉलिसी के कपड़े बदल देते से लागू हो जाते थे। पहली बार हुई है 20 सालों बाद कि पॉलिसी बदली गई है, और मालिया लगभग 56% मालिया 56% वधन का सानू आसार ने, और साड़ी बिडिंग जी जी प्रक्रिया जी ठेके अलाट करने की प्रक्रिया वो जारी आ, और सानू मालिया आ रहा है। सो मेरा कहने का भाव इस तरह GST की जी मैं पहला कहा गया टैक्निकल इंटैलीजेंट यूनिट जोड़े है, जो तो वो लग जाएंगे एक तो इंस्पैक्टरी राज का खात्मा हो जाएगा, दूजा जिम्मे अच्छ संचार के साधन ने गे, संचार के साधन राही बंद फड़ना बड़ा आसान है जी। कोई बंदा क्राइम करके उ भज जाता गा, वो अपना मोबाइल छड़ जाता गा, जा मोबाइल का नंबर यूज़ किया छड़ जाता गा, जा जिस बंदे नाल गल हुई है उन्हें फड़ना पंजाब पुलिस की बड़ा आसान है। सो उस तरह की टेक्निक जी असं डिपार्टमेंट लैके आ रहे, ये एक तो जिहड़ा करदाता गा, जिहड़ा ईमानदार करदाता गा, उसकी टेंशन खत्म हो जाऊगा, उन्हें इस गल की कोई चिंता ही नहीं रहनी कि मैंने आगे कोई तंग करेगा, कोई इंस्पैक्टर आऊगा, कोई राज तंग करेगा। वो हाँ जेकर गलत काम करता होगा तो बड़ा आसानी से फड़िया जाऊगा, वो सारा पैसा खजाने जाऊगा। माइनिंग की पॉलिसी, बसा ने बॉलवो बसा ने गियाँ, पहला 2-4 परिवार दसा कितने चलती सी, श्री हरिमंदर साहब तो शुरू होकर अमृतसर तो शुरू होकर दिल्ली चलती सी, डब वाली तो शुरू होकर दिल्ली चल दिया सी, जलंधर तो शुरू होकर दिल्ली चल दिया सी, और किराए भी जोड़े से 4-4, 5-5 हज़ार कई गुणा बद ले जाते। सरकार का नवेकला उपाला गया उपराला गया एक कि असी जो माफिया तोड़ रहे हैं, वो माफिया टुटूगा तो असी अपने सस्ते रेट
ਉਹੀ ਵੋਲਵੋ ਬੱਸਾਂ ਉਨੀਆਂ ਸਹੂਲਤਾਂ ਵਾਲੀਆਂ ਅਸੀਂ ਲਾਗੂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਪੱਖ ਹੈਗਾ। ਸੋ ਮੇਰਾ ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਹੈਗਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਬਿਲਕੁਲ ਅੱਜ 3 ਮਹੀਨਿਆਂ 'ਚ ਲਾ ਮਿਸਾਲ ਵੱਡੇ ਫੈਸਲੇ, ਇਤਿਹਾਸਕ ਫੈਸਲੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਸਰਦਾਰ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਜੀ ਨੇ ਲਏ ਨੇਗੇ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਫੈਸਲਿਆਂ 'ਤੇ ਪਹਿਰਾ ਦੇਣ ਦੀ, ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਖੜਨ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ, ਬਿਲਕੁਲ ਇਹ 'ਚ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ। ਪਰ ਖੜਾਂਗੇ, ਪਹਿਰੇ ਦੇਵਾਂਗੇ, ਪੈਸਾ ਵੀ ਆਊਗਾ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਸਹੂਲਤਾਂ ਵੀ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਚੀਮਾ ਸਾਹਿਬ, ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਦਾਰੂ ਸ਼ਾਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 9600 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਊਗਾ, ਜੋ ਕਿ ਬਜਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਆ। ਜਦੋਂ ਕੈਪਟਨ ਅਮਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸੀ, ਉਹ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਲੋਕਡਾਊਨ ਜਿੰਨਾ ਮਰਜ਼ੀ ਲੱਗਾ ਹੋਵੇ ਯਾਰ, ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਨਹੀਂ ਚਲਾਉਣਾ ਜੇ ਠੇਕੇ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਆਂ। ਮੰਨਦੇ ਹੋ ਵੀ ਦਾਰੂ ਇੰਨੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੋ ਗਈ ਆ ਸਸਤੀ ਕਰਕੇ ਵੇਚਣੀ ਜਾਂ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਠੇਕੇ ਖੋਲ੍ਹਣੇ, ਵੀ ਯਾਰ ਇਹਦੇ ਬਿਨਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਆਰਥਿਕ ਹੁਲਾਰਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ? ਦੇਖੋ, ਦਾਰੂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਟੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਚਾਹੇ ਪੰਜਾਬ ਆ, ਚਾਹੇ ਹਿਮਾਚਲ ਆ, ਚਾਹੇ ਤਾਮਿਲਨਾਡੂ ਆ, ਚਾਹੇ ਹੋਰ ਆ, ਹਰੇਕ ਸਟੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਾਰੂ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹਦੀ ਕੰਜਮਪਸ਼ਨ ਹੈਗੀ, ਉਹ ਪੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਆ ਪੰਜਾਬੀ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਮੰਨ ਲਈਏ ਉਹ ਪੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਆ। ਸੋ ਜੇਕਰ ਲੋਕ ਸਟੇਟ ਦੇ ਲੋਕ ਗੰਦੀ ਮਾੜੀ ਦਾਰੂ ਪੀਣਗੇ, ਨਜ਼ਾਇਜ਼ ਦਾਰੂ ਪੀਣਗੇ, ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਕਿੱਡੀਆਂ ਕਿੱਡੀਆਂ ਟ੍ਰੈਜਡੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਕਿੰਨੇ ਕਿੰਨੇ ਲੋਕ ਮਰਦੇ ਨੇਗੇ, ਕਿੱਦਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਫੇਫੜੇ ਖਰਾਬ ਹੁੰਦੇ ਨੇਗੇ। ਜੋ ਅਸੀਂ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਪੋਲਿਸੀ ਤਿਆਰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਦਾਰੂ ਪੀਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਪੀਵੇ, ਇਹ 'ਤੇ ਕੋਈ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਇੱਕ ਸਸਤੀ ਸ਼ਰਾਬ ਔਰ ਅੱਛਾ ਮਾਲੀਆ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹਦਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ, ਔਰ ਮਾਲੀਆ ਵੀ ਵੱਧ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ। ਔਰ ਇਹਦਾ ਕਾਰਨ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਰਾਬ ਦਾ ਮਾਫੀਆ ਸੀ ਉਹ ਖਤਮ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਤਾਮਿਲਨਾਡੂ ਵਰਗੇ ਸਟੇਟ ਕਿੰਨਾ ਰੈਵਨਿਊ ਕਮਾ ਰਹੇ ਨੇ, ਤਾਮਿਲਨਾਡੂ ਵਰਗੇ ਦੇਸ਼, ਔਰ ਸਾਡੀ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਦਿੱਲੀ ਜਿੱਥੇ ਅਰਵਿੰਦ ਕੇਜਰੀਵਾਲ ਜੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ, ਕਿੰਨਾ ਰੈਵਨਿਊ ਕਮਾ ਰਹੇ। ਇੱਕ ਸਾਧਨ ਨੇ ਰੈਵਨਿਊ ਦੇ, ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੀਆਂ। ਜੇ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਦਈਏ ਕਿ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਲੈਣਾ ਬੰਦ ਕਰਦੇ, ਸਰਕਾਰਾਂ ਨਹੀਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਕਿ ਸਰਕਾਰਾਂ ਤਾਂ ਚੱਲਣਗੀਆਂ ਜੇ ਰੈਵਨਿਊ ਆਊਗਾ, ਪੈਸਾ ਆਊਗਾ। ਸੋ ਇੱਕ ਇੱਕ ਪੈਸੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਬੜੇ ਧਿਆਨ ਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਹੁਣੇ ਹੁਣੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਲੀਡਰ ਦਾ ਬਿਆਨ ਸੁਣਿਆ ਅਤੇ ਪੜ੍ਹਿਆ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਕਿ ਇਹ ਚੀਮਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਬਜਟ ਦੇ ਵਿੱਚ 497 ਕਰੋੜ ਰੁਪਏ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜਿਹੜੀ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਜੀ ਕਿ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਟਾ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦੀ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਵੀ ਇੰਨਾ ਅੰਕੜਾ ਹੋਊਗਾ ਸ਼ਾਇਦ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ 95 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਹੈਗਾ ਜੀ ਕਾਲਜਾਂ ਦੇ ਬੁਨਿਆਦੀ ਢਾਂਚੇ ਦੇ ਵਿਕਾਸ ਦੇ ਲਈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਘਰ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਰੀਬ ਦੇ ਆਟਾ ਤਾਂ ਚਲੋ ਨਾ ਪਹੁੰਚਾਉਂਦੇ, ਉਹ ਆਪ ਜਾ ਕੇ ਲਿਆਉਂਦੇ, ਪਰ ਕਾਲਜਾਂ ਲਈ ਵੱਧ ਰੱਖਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਸੀ ਰੁਪਈਏ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਜੀ। ਦੇਖੋ, ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗਰੀਬ ਜਨਤਾ ਗੀ, ਜਿਹੜੇ ਗਰੀਬ ਲੋਕ ਨੇਗੇ, ਜਿਹੜੇ ਹਜੇ ਤੱਕ ਵੀ ਇਸ ਗੱਲ 'ਤੇ ਸਕਸ਼ਮ ਨਹੀਂ ਹੋਏ, ਤਾਕਤਵਰ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਕਿ ਉਹ ਆਪਣੀ ਰੋਜ਼ੀ ਰੋਟੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਕਮਾ ਸਕਣ, ਇਹ ਤਾਂ ਉਹ ਲੋਕ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਜਿਹੜੇ 5-star ਹੋਟਲਾਂ ਜਾ ਕੇ ਖਾਣੇ ਖਾਂਦੇ ਨੇਗੇ, ਇਹ ਤਾਂ ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਮਰਸੜੀਆਂ 'ਚ ਘੁੰਮਦੇ ਨੇਗੇ, ਇਹ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਗਏ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹ ਉਹ ਲੋਕ ਨੇਗੇ। ਸੋ ਬਿਲਕੁਲ ਅਸੀਂ, ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਸਕੀਮ ਆ ਡੋਰ ਟੂ ਡੋਰ ਰਾਸ਼ਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਆ, ਅਸੀਂ ਆਪਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਆ, ਅਸੀਂ ਕੋਈ 100% ਲਾਗੂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। ਅਸੀਂ ਆਪਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਣਕ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਣਕ ਲੈ ਲਓ, ਆਟਾ ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆਟਾ ਲੈ ਲਓ। ਕਈ ਬੰਦਿਆਂ ਕੋਲ ਪਿੰਡਾਂ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖੋ ਟੈਣਾ ਸਾਹਿਬ, ਕਣਕ ਪਿਹਾਉਣ ਜੋਗੇ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ, ਕਣਕ ਪਿਹਾਉਣ ਜੋਗੇ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਮਿਰਚਾਂ ਰਗੜ ਕੇ ਰੋਟੀ ਖਾਂਦੇ ਨੇਗੇ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ, ਵੈਲਫੇਅਰ ਕਰਨੀ, ਇਹ ਸਟੇਟ ਦਾ ਧਰਮ ਆ, ਰਾਜ ਦਾ ਧਰਮ ਆ, ਸਰਕਾਰ ਦਾ ਧਰਮ ਆ, ਅਸੀਂ ਉਹ ਧਰਮ ਨਿਭਾਰੇ, ਇਹਨੂੰ ਕਿਉਂ ਮਿਰਚਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ? ਜਿਹੜੇ ਸੂਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਾਲੇ ਤੱਕ ਕਣਕ ਪਸਾਉਣ ਜੋਗੇ ਪੈਸੇ ਨਾ ਆਏ ਹੋਣ ਗਰੀਬ ਕੋਲ, ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਸੋਨੜੀ ਚਿੜੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਸਕਦਾ? ਪੰਜਾਬ ਕਿੱਥੋਂ ਤੁਰਿਆ? ਰੰਗਲਾ ਪੰਜਾਬ, ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਖੇੜਿਆਂ ਵਾਲਾ ਪੰਜਾਬ, ਅਤੇ ਆਟਾ ਲੈਣ ਦੇ ਲਈ, ਦਾਲਾਂ ਲੈਣ ਦੇ ਲਈ, ਕਣਕ ਪਸਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਪੈਸੇ ਨਹੀਂ ਬਾਕੀ ਛੱਡੇ ਕਿਸੇ ਨੇ, ਕਦੇ ਕਦੇ ਉੱਠਦਾ ਬਲਬਲਾ ਵੀ ਯਾਰ ਆਹ ਕੀ ਹੋਈ ਗਿਆ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ? ਬਿਲਕੁਲ, ਪਿਛਲੇ ਲੰਬੇ ਅਰਸੇ ਦੌਰਾਨ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਆਰਥਿਕਤਾ ਨੂੰ ਬੜੀ ਬੇਰਹਿਮੀ ਦੇ ਨਾਲ ਖਤਮ ਕੀਤਾ ਗਿਆ। ਬਿਲਕੁਲ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸੂਬੇ ਦੇ ਨਾਲ, ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਆਰਥਿਕਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਰੱਜ ਕੇ ਖੇਡਿਆ। ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਹਰ ਪੱਖੋਂ, ਚਾਹੇ ਕੁਦਰਤੀ ਸਾਧਨ ਨੇ, ਜਿਹੜੇ ਮਰਜ਼ੀ ਸਾਧਨ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਲੁੱਟਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਕਸਰ ਬਾਕੀ ਨਹੀਂ ਛੱਡੀ। ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹਿਣਾ ਸਭ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਪੁੱਛਣੀ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਜਦੋਂ ਇਹ ਨੇਤਾ ਲੋਕ ਆਪਦੇ ਫਾਰਮ ਭਰਦੇ ਨੇਗੇ, ਤਾਂ 5 ਸਾਲਾਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਮਦਨ 5 ਗੁਣਾ ਹੁੰਦੀ ਆ, 5000 ਗੁਣਾ ਵੀ ਆ, ਕਈਆਂ ਦੀ 5 ਗੁਣਾ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 5000 ਵੀ ਆ। ਇਹ ਵੀ ਉਹ ਵੀ ਨੇਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ 5-star ਹੋਟਲ ਨੇ, 7-star ਹੋਟਲ ਨੇ, 300 ਬੱਸਾਂ ਨੇ, 700 ਬੱਸਾਂ ਨੇ, 4000 ਬੱਸਾਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਧੀ ਜਾਂਦੇ ਨੇਗੇ, ਔਰ ਪੰਜਾਬ 'ਤੇ ਕਰਜ਼ਾ ਚੜ੍ਹੀ ਜਾਂਦਾ ਹੈਗਾ। ਜੇ ਮੈਂ ਦੁਬਾਰੇ ਫਿਰ ਮੁੜ ਕੇ ਆਉਣਾ, GST ਰਜੀਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਆਪਾਂ, ਰਜੀਮ ਕਦੋਂ ਲਾਗੂ ਹੋਈ? 2017 'ਚ ਹੋਈ। ਗੌਰਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਨੇ ਕੀ ਕਿਹਾ? ਗੌਰਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ 14% ਦੀ ਗਰੋਥ ਦਿਓਗੇ, ਤੁਸੀਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ 100 ਰੁਪਈਆ ਹੈਗਾ, 14 ਰੁਪਏ ਤੁਸੀਂ ਵਾਧਾ ਕਰਦੇ ਰਹੋਗੇ, ਉਸ ਹਰੇਕ ਸਾਲ 14 ਰੁਪਏ ਵਾਧਾ ਕਰੋ, ਜੇ ਤੁਹਾਡਾ 14 ਰੁਪਏ ਵਾਧਾ ਨਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੀ ਮਦਦ ਕਰਾਂਗੇ, ਇਹ ਗੌਰਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਨੇ ਕਿਹਾ। ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਮਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤਾਂ ਨੇ ਮੰਨ ਲਿਆ ਕਿ ਯਾਰ ਗੌਰਮੈਂਟ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਨੇ ਪੈਸੇ 14 ਦੇਣੇ ਹੀ ਦੇਣੇ ਨੇ, ਕਿ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕੀ ਕਰਨਾ, ਇਹ ਬਾਂਹ 'ਤੇ ਬਾਂਹ ਰੱਖ ਕੇ ਸੌਂਗੇ, ਅਤੇ 14% ਦੇ ਵਾਧੇ ਵੱਲ ਕੋਈ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ, ਅਤੇ ਸਾਰੀ ਦੀ ਸਾਰੀ ਕੰਪਨਸੇਸ਼ਨ ਲੈਂਦੇ ਰਹੇ। 14% ਕੰਪਨਸੇਸ਼ਨ ਜ਼ਰੂਰ ਲੈਂਦੇ ਰਹੇ, ਪਰ ਆਪਦੇ ਕੋਈ ਸਾਧਨ ਨਹੀਂ ਪੈਦਾ ਕੀਤੇ। ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ
सरदार भगवंत सिंह मान जी ने कमिटमेंट की है पंजाब के लोगों कि आपके साधन पैदा करा आपके साधन पैदा करके जी GST खत्म हो रही है जी जिक्र कर रहे थे कि 14-15 हज़ार करोड़ रुपए कितों ले आवेंगे उसकी भरपाई करेंगे अपने साधन पैदा करने पड़ेंगे अपने पैरों पर खड़ा होना पड़ेगा ये समय की लोड़ आ चीमा साहब जिहड़े भी नेता नाल गल करदे आ आम आदमी पार्टी के नेता वो कहिंदे भी 3 महीने दे विच चमत्कार करके दिखाता तली ते सरों की हुंदी आपां जमा के दिखाती जे तली दे उत्ते सरों इन्नी गूढ़ी जम्मी इन्नी संघनी जम्मी तो संगरूर दे विच फिर ये हाल क्यों होया बिल्कुल तुहाडी गल सही आ 3 महीने दौरान जिहड़े काम कीते सारे कामों के लिए बजट तो आम आदमी पार्टी की सरकार ने अच्छ पैदा किया ना 3 महीने बजट नहीं पेश किया असी साढ़े कमी आ रही कि असी कितने कितने कोई साधना कमी रह गई कोई प्रचार कमी रह गई बिल्कुल असी वो जी हार हुई उन्होंने खड़े मत्थे प्रवान करते हैं असी पड़चोल करा क्यों हुई हैगी पर लेकिन मैं एक गल होर सवाल करता उन्होंने लोगों के लिए जेडे गल कहते हैं कि वह तो बेचारे जमानत जो इस बुरी तरह पिटिया गई बुरी तरह जब्त हो गई वो तो बोलो 6-6% से आ गए 5% से आ गए कोई 4% से आ गया इट मीनस उन्होंने रवायती लोगों को पंजाब के लोगों ने बिल्कुल पंजाब के सियासी सीन से खत्म करता पर लेकिन इस हार में असं स्वीकार दें बारे चिंतन मंथन भी होगा और जिहड़ी भी कित गलतियां हो ठीक करा 3 महीने के ही लोगों का इदा रुझान बदलता वेख्या कदे भी एकदम ही लोगों के पूरी लहर आ तो एकदम लोगों का मन बदल गया मैं कदे कदे सोचता हुंदा भी शुक्रवार को रिलीज़ होंगी हर रोज़ जिहड़ी नवी फिल्म वाली गल ना हो भाई शुक्रवार को हुण आ अगली शुक्रवार आ देखांगे अगले शुक्रवार आ देखांगे की कहना चाहोगे भी पंजाब के लोगों को थोड़ा जिहा ठरमे दे नाल चलना चाहिए उम्मीदा घटा चाहिए या इवें रखनिया चाहिए देखो जिदा बड़ा बड़ा बदलाव जिहड़ा पंजाब के लोगों ने किया गा 117 में 92 सीटा आम आदमी पार्टी की चोली पाइया ने गियां और बड़े बदलाव के मुताबिक लोगों की आसा उम्मीदा जड़िया ने गियां वो भी बहुत हाई ने एक्सपैक्टेशन इज बहुत ज़्यादा हाई ने गियां लोगों को यह लगता कि चुटकी देना फैसले होण रातों रात फैसले होण नौजवानों को यह लगता गा सो कितना कितना समा लगता गा हर चीज़ की प्रक्रिया गई बहुत सारिया भर्ती प्रक्रियावां मैं देख रहा सीगा गुरमीत सिंह मीथियर जी ने गल कर रहे थे बहुत सारी भर्ती प्रक्रियावां दे विच साडी मानयोग हाई कोर्ट वालों स्टे आ किसी वेलों कोई नोटिस जारी वो भी देखने ने गए सो बहुत सारिया असी हुण 36,000 कामे कंट्रैक्चुअल कामे पक्के कर रहे हैं उधर ही समा लगना सीगा और 26,400 नौकरियां का रिक्रूटमेंट जी जारी की गई है नौकरियां कटिया गई ये भी ए भरने समा लगू ना एक इश्तहार जारी होगा पेपर होगा इंटरव्यू होगी मेडिकल होगी समा लगता गया सिस्टम को सो मैं समझना असं जिन्या गरंटियां साढ़े सुप्रीमो अरविंद केजरीवाल ने लोगों दिखाई ने गरंटियां 100% पूरी करा हर रोज़ असं शरीकाने को यह गल सुनते हैं कि दिल्लियों पंजाब की सरकार चलती है दिल्लियों दिल्ली वाले चलाते हैं इतों वाले तो पेपर वेट बन के रह गए सची मुची जां ढिडों गल है कोई देखो विरोधियों का काम आ विरोध करना विरोधियों को कुछ है नहीं कहन विरोधी इसे साडा विरोध कर सिर्फ विरोध करने विरोध कर देने सरकार पंजाब चो चल रही है सरदार भगवंत सिंह मान हर रोज़ खुद फैसले लै रहे हैं पंजाबियों के हक च लै रहे हैं और पंजाब को अगह लैके जाने की कोशिश कर रहे हैं और पूरी उन्होंने जी कोशिश आ शानदार कामयाब हो रही है सो एवें विरोधी जो कुछ मर्जी कही जाए पर लेकिन सारे फैसले पंजाब चो होंगे साडी पार्टी नैशनल पार्टी है साड़ी पार्टी नैशनल पार्टी जी जिहड़ी नैशनल पार्टी आ और नैशनल पार्टी का एक मॉडल आगा गुड गवर्नेंस का मॉडल आगा अरविंद केजरीवाल जी का गुड गवर्नेंस का मॉडल एजुकेशन का मॉडल हैल्थ का मॉडल पंजाबियों के सिर चढ़ के बोलिया और पंजाबियों ने कहा कि असं जिस तरह का गुड गवर्नेंस का मॉडल दिल्ली होना चाहिए और पंजाब होना चाहिए जिस तरह दिल्ली एजुकेशन पंजाब होनी चाहिए जिस तरह जी हैल्थ सैक्टर आ दिल्ली होना वो पंजाब होना चाहिए सो क्यों नहीं असं लागू करा जो असं लागू करते हैं तो कहते हैं कि सरकार दिल्लियों चलती है बिल्कुल साड़ी नैशनल पार्टी आ साडे सुप्रीमो अरविंद केजरीवाल जी तुसीं सीध लैंदे आगे उन्होंने गाइडेंस के अंदर एवल गाइडेंस के अंदर मनीष सिसोदिया जी एवल गाइडेंस के अंदर सरकार जी उन्होंने तो गाइडेंस लैके सरकार पंजाब चल रही है पर लेकिन असीं मॉडल दी कमिटमेंट पंजाब के लोगों के सामने रखी सी असीं मॉडल रखिया सी ना जी टैणा साहब पंजाब के लोगों के सामने मॉडल पेश किया सी ना जी उस मॉडल में वोटां पईआं ने गईआं सो मॉडल पंजाब च लागू होगा ये क्यों तड़फदे ने गे इन्हां ने की कीता आपदियां प्राप्तियां गिणा देण ये गिणा देण ये तो हुण कैप्टन साहब का नाम लैण नूं तैयार नहीं ये तो जेडे 5 साल जी इन पार्टी कांग्रेस पार्टी कैप्टन साहब का नाम लैन तैयार ने अकाली दल वाले ने इलेक्शन हुई है उन्होंने सुखबीर सिंह बादल की फोटो नहीं लाई हैगी सो यदा मतलब की हो गया ये पार्टियां जड़िया ने निराशावादी पार्टियां ने और खत्म हो चुकी है 1,000 रुपया औरतों को देने की गल इस बजट के हुई नहीं तो यह मुद्दा बनना मैंने नहीं पता जो तक आप इंटरव्यू कर रहे हैं बन गया कि नहीं बन गया पर बनूगा जरूर भी वो 1,000 रुपया औरतों को कदों कू तक दिता जा सकता जिन्नी गरंटियां साढ़े सुप्रीमो अरविंद केजरीवाल जी ने
पंजाब के मुख्यमंत्री सरदार भगवंत सिंह मान ने दिखाई ने गियां सारिया गरंटियां तो लगभग काम शुरू हो चुके हैं। और जोड़ा 1000 रुपये असं महिलावान देने की कमिटमेंट की गरंटी दी थी भी जोड़ा है बड़ी जल्दी काम हो जूगा। देखो तुम आप कहा है कि पैसा कितों लैके आऊंगा जी, पैसे का प्रबंध हो रहा, जिन्हिया गरंटियां लिए पैसे का प्रबंध हो गया असी लागू कर दतियां, उन्होंने बारे असी अपनी उस डायरेक्शन चल पे। असी कहा कि असी जो साडे सूबे लिए शहीद होगा चाहे वह सरहद पर हो चाहे मिलटरी चाहे जा कितने होर, असं 1 करोड़ रुपए देव असी एक गरंटी लागू करती। असी डाइवर्सीफिकेशन की गल की लागू करती, असी एजुकेशन की गल की गरंटी दी सी लागू करती, असी हेल्थ की गरंटी दी सी लागू करती। सो मेरा कहने का भाव आ गरंटियां सारिया लागू होणगियां पर समा लगता है जी। मतलब हुण तक वख वख जिहड़े वित्त मंत्री साहबान वो बजट पेश करते रहे आ, उदों तुसीं देखते रहे हो बतौर दर्शक भी बतौर MLA भी बतौर वोटर भी देखते रहे हो, उस तो पहला उहदे नालों ऐतकी वाला बजट किन्नी भिन्नता वाला, क्योंकि आपदे ते जिम्मेवारी सी वो तुहानू की लगता भी आह तां मेरी बहुत वड्डी प्राप्ति यार, साडी सरकार नहीं बड़ी वड्डी प्राप्ति है। देखो मैं समझदा साडे जिहड़े आउण वाले भविख आ बच्चे ने गे उहनां दे लई इक चंगी ते म्यारी एजुकेशन का प्रबंध करना इहदे लई असीं बहुत वड्डा इस बजट दे विच प्रबंध कीता गया। साडे नौजवानां दी बजुर्गां दी सिहत दा ख्याल रखना, तंदुरुस्त मनुख नूं बणा के रखना वो साडी इक वड्डी जिहड़ी गरंटी सीगी, उह ते वड्डा काम होया गा। साडे साबका साडे सैनिक जिहड़े शहीद हो जांदे सी देश दे बॉर्डर ते रक्षा करदे, उहनां दा मान सन्मान बहाल रखना, उहनां दी राशि नूं वधाउणा, वह साडा इक वड्डा काम सी। 300 यूनिट लोगों को मुफ्त देना यह साडा इक वड्डा काम सीगा, इहदे असीं काम कीता। सो मेरा कहने का भाव आ, मैं फिर कह रहा गा बिल्कुल जॉब बड़ी टफ आ, चुनौतियां बड़िया ने गियां, चुनौतियां बड़िया बहुत ताकतवर ने, पर लेकिन असी उन्नी ही ताकतवर ताकत दे नाल उन्हां चुनौतियों का मुकाबला करांगे, उन्हां चुनौतियों नूं पार करांगे और पंजाब नूं रंगला पंजाब बणावांगे। 15 अगस्त नूं 75 मुहल्ला क्लीनिक खोले जा रहे हैं, पिंड पिंड दे विच किन्नी क देर तक वारी आ जाओ बई, जां जिवें जिवें रुपईए आउणगे उस हिसाब नाल। देखो मुहल्ला क्लीनिक 15 अगस्त नूं 75 खोले जा रहे हैं, 15 अगस्त तो पहला खोल देंगे। उसका कारण की है कि जो नवी कोई स्कीम लांच होंगी, काफ़ी सारे स्कीम जो बिल्कुल आसानी देना लागू हो जाती है, बहुत सारिया स्कीम देते काफ़ी सारा बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर कितने जमीन लैनी वो रिक्वायरमेंट काफ़ी टैक्नीकल्स होंगे ने समा लगता है, पर जी कमिटमेंट है साड़ी वो 100% पूरी करा, समय के नाल तेजी होर भी मुहल्ला क्लीनिक बनने और हस्पतालों का सुधार होगा। 7 बड़े हॉस्पिटल बनाने का फैसला जोड़ा है साड़ी सरकार ने किया गया, 2 मल्टीस्पैशलिस्ट हॉस्पिटल पटियाला फरीदकोट के इस साल बनने शुरू हो जाएंगे, 1 मैडिकल कॉलेज संत अतर सिंह जी के नाँ के उत्ते संत अतर सिंह जी जो मैडिकल इंस्टीट्यूट जोड़ा है वो संगरूर शुरू हो रहा है। और इस तो बिना असी पूरे पंजाब आने वाले समय हुण 9 ने गए, 9 तो बिना जो रह गए वो 25 मैडिकल कॉलेज जोड़े है पंजाब बनाए जाएंगे, मतलब 16 नवे मैडिकल कॉलेज जोड़े है पंजाब में होंद बचाने, और पहले मैडिकल कॉलेज से काम शुरू करता और 57% का मैडिकल एजुकेशन 57% का वादा किया गया, इतिहासक पक्ष ने गे जो इतिहास में आने वाले समय से लिखे जाएंगे। चीमा साहब बड़ा महत्वपूर्ण सवाल यह भी है भी पंजाब दे विच ना तो कबड्डी खिडारी सुरक्षित तो ना गवाइए, संदीप नंगल अंबियां दे गोली वजदी आ खेड मैदान दे विच, सिद्धू मूसेवाले दे गोली वजदी चिट्टे दिन, तो पंजाब दे लोगों ने अंदर एक सहम का पसारा, कदे किसी व्यापारी धमकी का फोन आ जाता भी 1000 रुपये दे दे, कदे किसी नेता आ जाता, कदे किसी दुकानदार को, कदे किसी गवाइए को, पंजाब दे विच माहौल सारा कुछ ठीक रहे उपराला की है नवा। बिल्कुल इस बार लगभग 9450 करोड़ रुपए का बजट, 9450 करोड़ रुपए का बजट जो असी लॉ एंड ऑर्डर लैके रखा गया, फोर्सिस रखा गया और फोर्सिस साड़ियां नवें टैक्नीक दे नाल इन्वेस्टिगेशन किवें करनी आ, नवें समय दे विच जिहड़ा हैगा उदों टैक्नीकली होर किवें साउंड कर लांगा, उहदे लई असीं इह वी अनाउंस कीता कि साडे जिहड़े नौजवान नेगे उह बाहरले सूबिआं जाके ट्रेनिंग लैके आउणगे, उहदे लई वी अनाउंस कीता। सो आउण वाले समय दे विच जिहड़ा हैगा इह क्राइम जिहड़ा खत्म हो जूगा जिहड़ा माड़ा मोटा उह वी खत्म हो जूगा, और दूजा जिहड़ा हैगा असीं साइबर सैल जिहड़े हैगे ने कंट्रोल मजबूत करने लोड़ा हाँ 30 करोड़ रुपए रखा गया उन्होंने हरेक डिस्ट्रिक्ट लैवल से हो जाए, क्योंकि अजकल क्राइम को फड़न के लिए फिर मैं कहना कि संचार का बहुत महत्व आ, सो उस भी असं लगभग 30 करोड़ रखे हैं। सो आने वाले समय के जोड़ा है असी यदा अच्छा पुख्ता प्रबंध किया गया और लॉ एंड ऑर्डर की कोई भी समस्या पंजाब इस समय है नहीं। मेरा आखिरी सवाल है वो ये है कि पंजाब के लोगों पंजाब के वोटर जोड़े कि 1.5 घंटा कतार के खड़ के वोट पा गए 3.25 महीने पहला, उन्होंने उम्मीदों को थोड़ा जा झटका लगा तिड़कियां जापदियां मैं निजी तौर पर प्रतीत होंदा, की कहना चाहोगे भी भरोसा बरकरार रखो आसा बूर लावांगे जां हले साल खंड ठहर जाओ यार इन्नी काली भी काली है, की कहना चाहोगे? देखो बिल्कुल थोड़ा समय पहला पंजाब के लोगों ने आम आदमी पार्टी की सरकार बनाई और मैंडेट 5 साल सरकार पंजाब बनाई
और इन्होंने पंजा साल पंजाब नूं रंगला पंजाब बनावांगे और जिन्नियां गरंटियां असीं दित्तियां ने 100% कम करांगे। थोड़ा सबर तो बिल्कुल कम लेना चाहिए, थोड़ा वेट करो, समा लगेगा। आर्थिकता पंजाब की पटड़ी तो लह चुकी है, सी उन्हें पटड़ी से लैके आएंगे, हौली हौली गड्डी दौड़ेगी और पूरे पंजाब के मसले होंगे। सो मेरी सब बेनती है कि थोड़ा समय का इंतजाम जरूर करो। चीमा साहब, थोड़ा बहुत बहुत धन्यवाद जी। तुसीं चढ़दी कला दे विच रहो ते सच्ची मुची पंजाब दे दर्दी बन के सारे ही नेता विचरन, भावें किसी भी पार्टी रे क्यों ना होण, क्योंकि पीढ़ी दर पीढ़ी साडा बाबा भी तुर गया इस गल करके भी शायद कदे पंजाब ते चंगा दिन आ जाए। मेरा बाप भी तुर गया ते मैं चाहुंदा कि मैं आप तुर जाण तो पहलां कुछ ना कुछ वेख लां, यह ना हो बीते दी बात असीं भी बन जाईए। बहुत तुहाडा धन्नवाद, शुक्रिया। थैंक यू, शुक्रिया, धन्नवाद जी। दोस्तों, ये सन हरपाल सिंह चीमा, पंजाब के वित्त मंत्री साहब, जिन्होंने विचार सांझे किए पंजाब के बारे, बजट के बारे, वर्तमान परिस्थितियों के बारे। दिओ आ गया, बहुत बहुत धन्यवाद।